हेलो बच्चों, लेट्स रीड दिस क्वेश्चन. द क्वेश्चन सेज स्ट्रिप्टोमाइसिन इज स्पेसिफिक अगेंस्ट. ऑप्शन दे रखा है टाइफाइड, ट्यूबरक्लोसिस, मलेरिया, वुफिंग कफ. इस क्वेश्चन का जो की कॉन्सेप्ट है वो बेस्ड है ड्रग यूज्ड फॉर ट्रीटमेंट ऑफ डिजीज. तो हमको बताना है कि कौन सी डिजीज के लिए कौन सा ड्रग एप्लीकेबल है या फिर यूज किया जा रहा है. तो यहाँ पे देखिए, ट्यूबरक्लोसिस के लिए क्या होता है. ट्यूबरक्लोसिस के लिए हम यूज करते हैं स्ट्रिप्टोमाइसिन. टाइफॉइड के लिए क्या यूज करते हैं. टाइफॉइड के लिए यूज करते हैं हम क्लोरो क्लोरोमाइसिटिन. ये हो गया. फिर हमारा मलेरिया आता है, तो मलेरिया के लिए हम यूज करते हैं क्यूनिन. QUININE क्यूनिन. वुफिंग कफ के लिए भी एंटीबॉडी यूज करते हैं. वुफिंग कफ के लिए कोई सिरप इस्तेमाल कर सकते हैं. सिरप जैसे कोरेक्स है, एक सिरप है जिसका इस्तेमाल कर सकते हैं हम. और भी बहुत सारे सिरप आते हैं, उनका इस्तेमाल कर सकते हैं. तो इस क्वेश्चन में कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा. तो ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा कि स्ट्रिप्टोमाइसिन इज स्पेसिफिक अगेंस्ट ट्यूबरक्लोसिस. आई होप यू गॉट द आंसर. थैंक यू एंड बेस्ट ऑफ लक.